अस्सलामु अलैकुम दोस्तों, आज हम आपको मेरे होगोरोमो और बजीज की प्रोग्रेस या अपडेट देना है। तो चलिए शुरू करते हैं। तो ये देखें फ्रेंड्स, फोकस नहीं हो रहा। ये मेरा ऑफलाइन वॉलेट का लोगो है। तो फोकस देख सकते, और इसको मैंने अलग करके रखा हुआ है क्योंकि इसकी एज अभी पूरी नहीं है। अभी ये पट्ठा है, तो इसकी फीमेल आपको दिखाता हूँ। वो पट्टी अभी आपको दिखाई थी। तो ये देखें फ्रेंड्स, ये है सिनेमन होगोब्रेड की फीमेल है, देख सकते हैं। सिनेमन की सिनेमन होगोरोमो की इंटरनेशनल मार्केट में बहुत डिमांड है। देखा, इसका पीछे वो हल्का तो पर उठा वो भी था। ये देखा, ये पर उसका उठा हुआ हल्का है। और बाकी मुझे ये पेयर सेल करना है। बजी गाय सिंगल बजी। ये पेयर रेडी टू ब्रीड है। फीमेल एग ले करने वाली है। फ्रेंड्स, इस तरह की मज़ेदार वीडियोस देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक और शेयर करना ना भूलें, और बेल आइकन ज़रूर प्रेस करें। आज की वीडियो का इख्तिताम होता है। अल्लाह हाफिज़, गुड बाय।